तो इस वीडियो के अंदर यार हम लोग करेंगे बहुत ही ज्यादा कमाल का गेमिंग पीसी बिल्ड अंडर ₹80,000। जैसे कि आप लोगों को पता है राइजन की थर्ड जनरेशन आ चुकी है, तो ये जो पीसी बिल्ड है राइजन की थर्ड जनरेशन के ऊपर बेस्ड है। तो चलिए यार फटाफट से अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो मेरे चैनल के ऊपर बात करी जाती है पीसी रिलेटेड कंटेंट के बारे में। तो अगर आप लोग अभी इंटरेस्ट है गेम्स और गेमिंग पीसीज में, तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में 10 घंटे को, ताकि मैं फ्यूचर में जो भी नई वीडियो डालूंगा मिल जाएगी आप लोगों को उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन। तो चलिए फटाफट से अब मैं इस गेमिंग पीसी बिल्ड को शुरू करना चाहता हूं हमारे मेन प्रोसेसर से, यानी मैंने इसमें कौन सा सीपीयू यूज करा है। तो इसमें मैंने यूज करा है यार Ryzen 5 का 3600। ये प्रोसेसर आप लोगों को पता है Ryzen की थर्ड जनरेशन के ऊपर बेस्ड है, जो कि 7 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी के ऊपर बनाया गया है। इस प्रोसेसर के बारे में बात करूं तो इस प्रोसेसर में हमें देखने को मिल जाते हैं 6 कोर्स एंड 12 थ्रेड, 3.6 गीगाहर्ट्ज की बेस क्लॉक के ऊपर है, 4.2 गीगाहर्ट्ज के ऊपर ये टर्बो करता है, 35 MB की इसकी कैश मेमोरी और 65 वॉट की इसकी TDP है। अब ये प्रोसेसर इतना ज्यादा कमाल का प्रोसेसर है ना कि इसके ऊपर मैंने यार एक सेपरेट वीडियो बना दी। अगर इंटरेस्टेड हो तो जाके देख सकते हो यार, मैं ऊपर आई बटन में उसकी वीडियो का लिंक दे दूंगा। तो भाई चाहे गेमिंग करनी हो या फिर अगर आपका काम है कोई भी प्रोडक्टिविटी वाला, ये प्रोसेसर आपको बहुत ही ज्यादा इजीली करवा देगा। अब आप लोगों को पता ही है Ryzen की थर्ड जनरेशन में जो गेमिंग परफॉर्मेंस है Ryzen वाले प्रोसेसर्स की, वो इंटेल के बराबर या फिर उससे भी ज्यादा हो चुकी है। तो अब बिल्कुल भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है Ryzen के प्रोसेसर्स को चूज करना किसी भी गेमिंग पीसी बिल्ड के अंदर। ये प्रोसेसर आपको बहुत ही ज्यादा इजीली 16,000 रुपीज का देखने को मिल जाएगा 7 जुलाई से। आज दोस्तों फटाफट से बात करते हैं हमारे मेन मदरबोर्ड के बारे में। तो मदरबोर्ड मैंने इसमें यूज करा है MSI की तरफ से X470 गेमिंग प्लस मदरबोर्ड। ये एक फुल ATX वाला मदरबोर्ड है। आप दोस्तों बात करें इस मदरबोर्ड के बारे में, तो इसमें हमको मिलती है X470 चिपसेट, 4 DDR4 रैम स्लॉट्स इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं, 2 PCI Express 3.0 वाले स्लॉट देखने को मिल जाते हैं और एक मिलता है हमको PCI Express 2.0 वाला स्लॉट। क्रॉसफायर इस मदरबोर्ड के थ्रू हो जाएगा। 6 सेटा पोर्ट्स और 2 M.2 स्लॉट्स इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। काफी ज्यादा अच्छा मदरबोर्ड है। अगर आपको ओवरक्लॉकिंग भी करनी है इस मदरबोर्ड को यूज करके, तो VRM की बहुत ही ज्यादा अच्छी है इस मदरबोर्ड की, तो आप ओवरक्लॉकिंग भी बहुत ज्यादा इजीली कर सकते हो। और X470 चिपसेट के साथ ये आता है, तो काफी ज्यादा एक अच्छी और मिडल रेंज की इसकी चिपसेट भी है, तो काफी ज्यादा एक अच्छी चॉइस रहेगी हमारे मदरबोर्ड के लिए। तो ये मदरबोर्ड हमको लगभग देखने को मिल जाएगा 11,400 रुपीज का कहीं भी किसी भी मार्केट में। अब दोस्तों बात करते हैं हमारे मेन ग्राफिक कार्ड के बारे में। तो ग्राफिक कार्ड मैंने इसमें यूज करा है गैलेक्सी की तरफ से आने वाला वन क्लिक OC एडिशन वाला RTX 2060। बात करें इस ग्राफिक कार्ड के बारे में, तो इसमें हमें देखने को मिलती है 1710 मेगाहर्ट्ज की क्लॉक स्पीड्स, 192 बिट GDDR6 टाइप की मेमोरी है, 1290 CUDA कोर्स इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। डिस्प्ले पोर्ट, HDMI पोर्ट और DVI पोर्ट तीनों ही हमें इसमें देखने को मिल जाते हैं। अब दोस्तों बात करें किस लेवल की गेमिंग करवाएगा, तो आपको 1080p अल्ट्रा सेटिंग्स पे 60 FPS से ज्यादा देखने को मिल जाएंगे। 4K गेमिंग भी कर सकते हो, रे ट्रेसिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल काफी ज्यादा एक अच्छी चॉइस रहेगी हमारे इस गेमिंग पीसी बिल्ड के लिए, और 30,000 रुपीज का इसका प्राइस है। अब दोस्तों बात करते हैं हम रैम के बारे में। तो मैंने इसमें यूज करी 8GB रैम की 2 स्टिक्स कॉर्सर वेंजेंस LPX 3000 मेगाहर्ट्ज वाली रैम, और ये रैम ये रही यार मेरे पास भी है और काफी ज्यादा अच्छी रैम है। 3000 मेगाहर्ट्ज की रैम मैंने इसलिए यूज करी क्योंकि आप लोगों को पता है Ryzen जो है हायर फ्रीक्वेंसी की रैम्स को सपोर्ट करता है, तो लगाओ यार, बहुत ही ज्यादा अच्छी आपको ब्लेजिंग फास्ट स्पीड आपको प्रोवाइड करवा देगा। और लगभग 6,500 रुपीज की आपको टोटल 16GB रैम देखने को मिल जाएगी। बात करूं अगर मैं SSD के बारे में, तो मैंने इसमें यूज करी है यार 240GB की वेस्टर्न डिजिटल की ग्रीन वाली SSD। अब आपको मिनिमम यार 240GB तो लगाओ यार, आज की डेट में 120GB में सिर्फ आपकी विंडो ही आएगी, गेम में तो आ ही नहीं पाते, तो मिनिमम 240GB की आप लगाओ SSD। और ये SSD आप लोगों को लगभग मिल जाएगी 2,400 रुपीज की इंडियन मार्केट में। हार्ड ड्राइव के बारे में बात करूं तो 1TB की कोई सी भी हार्ड ड्राइव ले लेना, सीगेट की, बैराक्यूडा या फिर वेस्टर्न डिजिटल की ब्लू, 3000 रुपीज की आप लोगों को देखने को मिल जाएगी 1TB वाली हार्ड ड्राइव। और दोस्तों बात करें अगर हम इस सबको पावर करने के लिए मैंने कौन सी पावर सप्लाई का यूज करा है, तो आप यूज कर सकते हो यार एंटेक की तरफ से आने वाली 650 वॉट की पावर सप्लाई। ये एक 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड पावर सप्लाई है, और ये आप लोगों को लगभग 4,900 रुपीज की देखने को मिल जाएगी। तो मैंने आपको जितनी भी प्राइस बताई है उसका अगर टोटल करोगे तो वो बैठेगा यार लगभग 74,200 रुपीज। अभी भी यार हमारे पास 5,800 रुपीज बचे हुए हैं। 5-6 हजार रुपए की कोई सी भी एक बेहतरीन सी गेमिंग कैबिनेट ले लेना और उसके अंदर सब कुछ फिट करके अब बस मजे यार आप लोगों के, गेमिंग करो या स्ट्रीमिंग करो या प्रोडक्टिविटी वाला काम कुछ भी करो, बहुत ही ज्यादा ये गेमिंग पीसी आप लोगों का हैंडल इस चीज को कर लेगा। आई होप कि आपको वीडियो काफी ज्यादा पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करें। अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो हिट दैट सब्सक्राइब का बटन। मिलेंगे दोस्तों एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।